हेलो गाइस, माय मिनी ब्लॉक i20 एलीट सस्पेंशन प्रॉब्लम। और ये हमने इसको ओपन कर रखा है पूरा। ये नीचे का एरिया है, इसका ओपन किया हुआ है इसका सस्पेंशन। और ये सारा पार्ट्स होता है इसमें। ये हमारा स्टीयरिंग हो गया, ये हमारा क्रॉस मेंबर है नीचे, ये फ्रेम, ये लिंक रॉड हो गई, ये दो आर्म हो गए, ये हमारा बुश हो गया जंपिंग रोड का, और ये हमारी स्टेबलाइजर बार हो गई ये। और नया पार्ट हमारा हमने ये मंगा रखा है, ओरिजिनल हुंडई का पार्ट। ये आर्म हो गए, ये स्टीयरिंग है, तो इतना सारा ही पार्ट लगता है बस इसमें। और नॉइज़ कैंसल के चक्कर में हमने गाड़ी को इसको ओपन किया है।